कुछ दुखदायी बात हम बताते हैं आपको। एक डेढ़ साल पहले मैंने देखा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल प्रोटेस्ट हो रहा है। वहाँ तो तब लोग स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट करते थे ट्रंप के विरोध में, ये सब होता था। एक मैंने देखा कि कई प्रोटेस्ट हुए बाय इंडियन स्टूडेंट्स अगेंस्ट समथिंग इन इंडियन गवर्नमेंट, कुछ सी ए एनआरसी कुछ भी, देयर इन हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। तो मैंने उन स्टूडेंट से बात किया था, आई स्पोक टू देम, यू सी हैव यू एवर नोटिस्ड किस इतने सारे देश से स्टूडेंट्स से वहां पर एट हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, कभी देखा किसी देश के स्टूडेंट अपने देश के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं इन इंटरनेशनल फील्ड? कभी नहीं, आई नेवर सॉ इट। एंड दे ऑल्सो कुड नॉट से, हाँ ऐसा तो कभी नहीं देखा। क्या उन सब देशों में कुछ गलत नहीं है? इंडिया से बहुत ज्यादा बुरा हाल है उधर, मेनी मेनी कंट्रीज मच वर्स। तो ये क्यों कर रहे हैं? अब क्यों कर रहे हैं? द रियल रीजन इज, ये बहुत खतरनाक रीजन है। इट्स नॉट रियली कि मैं ये पॉलिटिकल इशू को सपोर्ट करता हूं, हमारा गवर्नमेंट या कोई कुछ खराब कर रहा है उसके खिलाफ हम प्रोटेस्ट करें, दैट यू कैन डू। बट मैंने काज एकदम नजदीक से देखा कि द रियल रीजन एक अपने ऊपर हीन मानसिकता है। आई टेल यू, दे मे सी, सम ऑफ द स्टूडेंट्स मे सी, उनका बुरा भी लग सकता है कि मैं बोल रहा हूं उनके बारे में ऐसा, लेकिन इट्स नॉट जस्ट देम, इट्स इन ऑल ऑफ अस, उसमें है। The real reason I am protesting against my country, my government, some policy is मैं अपने जो गोरे friends हैं, white skinned boys and girls in my class, उनके सामने hero बन सकूं। अपना देश अपना culture को गाली देना एक hero बनने का एक तरीका है, गलत तरीका है और bound to fail। आप hero नहीं बन सकते, they will not respect you। लेकिन कहीं लगता है हम इनसे नीचे हैं तो कैसे इनके बराबरी करें? I am also very cool. Being cool is, I am also very cool. I can criticize my country. Main itna forward thinking hoon. I never saw that same thing in any other student group. Unfortunate. Very unfortunate. It comes from a sense of inferiority. Apne upar shraddha nahi hai, isliye apne desh ke upar shraddha nahi hai. Look at the difference in what Swami Vivekananda did. More than 100 years ago, one of the speakers pointed out, going there at that time when this country was colonized, when this country was desperately poor, people were starving, illiterate, under a foreign power. Sab log neecha dikhte the Bharat ko. Tab ke dinon mein jaakar, Swami Vivekananda in the West, at no point did he ever once criticize India. Not only that, at every time when India was attacked, he defended India fully. He did not give one inch of ground. And when he came back to India, he did not spare us. Her lecture big against casteism, against the oppression of women, against superstition, he hit us very hard. Lekin unka kya tha? Aapko criticize karenge aapke muh par, aapke peeth peeche aapko, I will defend you till my death. This was the spirit of Vivekananda. In contrast to that, I am sorry to say, there are students ki baat nahi kar raha hu, they are young. There are any number of professors in American universities, achchi-achchi positions mein hain, our own intellectuals, Indians, who have made an industry out of criticizing India. Aur to wahan gore log confused kyun nahi honge? Ye Indian professor aake bol rahe hain ki India itna bura hai. To students will be confused. So this is something that it comes from lack of shraddha. I don't have shraddha in myself, I cannot have shraddha in my culture. Ek chota sa example dete hain aapko. Hum pad rahe the jab at the peak of the COVID, to yahan ka sarkar ne, they had made an announcement that itne baje kya wo shabd shankh bajayenge, ghanta bajayenge, bell bajayenge, to ye sab for a few minutes every day to raise the morale of the people and what not. Aur tab main pad raha tha, tab I was in New York. हमारे बुद्धिजीवी जो इधर हैं उस पर हंसी मजाक उड़ा रहे थे, ये क्या गंवारपन है, असली काम करो, ये घंटा बजाने से थोड़ी कुछ घंटा होगा। एंड यू नो आई वाज सो हर्ट बाय दिस बिकॉज आई वाज सिटिंग इन न्यूयॉर्क और हर दिन 6:30 बजे न्यूयॉर्क में मैनहट्टन में घंटा बजाते थे,
बर्तन बजाते थे, हॉर्न बजाते थे. न्यूयॉर्क मेयर हैड टोल्ड देम एवरी डे एट 6:30 PM, जब एट दैट टाइम कोविड इन्फेक्शन वॉज एट इट्स मैक्सिमम इन द वर्ल्ड इन न्यूयॉर्क. हर दिन एवरी डे नंबर ऑफ एट द पीक नंबर ऑफ डेथ्स इन वन सिटी इन न्यूयॉर्क वॉज मोर देन 1,000. अभी भी हडसन रिवर के तट पर देर आर रेफ्रिजरेटेड, बड़े बड़े ट्रक्स हैं, रेफ्रिजरेटेड ट्रक्स, यू नो उसमें क्या है, डेड बॉडीज हैं, कोई क्लेम नहीं किया है. हम लोग को कैसे पता चला, जो ट्रक के मालिक हैं बोले भाई अब तो हमारा ट्रक वापस करो, बॉडीज को जलाओ. एट दैट टाइम न्यूयॉर्क मेयर हैड सेड. अब नाउ माई फीलिंग इज पीपल डिड नॉट नो दिस. हम जब बताए इंडियंस को, उनको पता नहीं था ऐसा, अच्छा ऐसा हुआ है. आई कैन टेल यू विद गारंटी, वो सेम बुद्धिजीवी अगर उनको पता चलता कि न्यूयॉर्क में ऐसा होता है तब वो चुप हो जाते हैं.